हेलो गाइस, कल मैं गया था क्रॉफर्ड मार्केट। मैंने उधर से लाया एक रोबोट एयरक्राफ्ट। तो मैं आज उसको अनबॉक्स करने वाला हूँ गाइस। तो गाइस ये है रोबोट, तो इसको अनबॉक्स करते हैं। तो गाइस मैंने इसको अनबॉक्स कर लिया है। इसके साथ एक चार्जिंग की वायर मिलती है जिससे इसको इधर से चार्ज कर सकते हैं और इधर से ऑन कर सकते हैं। तो मैं आपको ये ऑन करके दिखाता हूँ गाइस, रुको थोड़ा। तो गाइस मैं अभी इसको ऑन करता हूँ। तो गाइस ये ऑन हो चुका है। इसके अंदर देखो गाइस सेंसर है। तो गाइस ये गिर गया और इसको एक खरोच भी नहीं आई। तो गाइस आज के वीडियो के लिए इतना ही। ये वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। बाय गाइस।